सो हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय चैनल। सो गाइस, आज की वीडियो काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग एंड काफ़ी ज़्यादा मज़ेदार होने वाली है। और गाइस, ये जो वीडियो एक कमेंट के ऊपर है, एक भाई ने मेरे को कमेंट किया था कि भाई एक सीलिंग फैन बना के दिखाओ। सो गाइस, आज की वीडियो में एक 5 वोल्ट डीसी सीलिंग फैन बना के दिखाऊंगा जो कि काफ़ी अमेजिंग है। सो गाइस, एक मिनट देख सकते हो, ये है हमारा एक सीलिंग फैन डीसी 5 वोल्ट जो कि आपके मोबाइल चार्जर से ऑपरेट होगा। ठीक है। और काफी ठंडी और काफी ज्यादा एयर देता गाइस, यकीन मानिए बहुत ज्यादा ठंडी एयर देता गाइस। और 5 वोल्ट डीसी सप्लाई से आप जो इससे इसको ऑपरेट कर सकते हो, आप जो मोबाइल की बैटरी से किसी से भी आप जो इसको चला सकते हो। ठीक है फ्रेंड्स, काफी इजीली ये बन जाता है और इस तरीके से आप जो इसको कहीं भी लटका सकते हो। ठीक है, देख सकते हो काफी अमेजिंग इसकी लुकिंग है गाइस, देख सकते हो कितना अमेजिंग लग रहा है। सो फ्रेंड्स, वीडियो को शुरू से अंत तक जरूर देखेगा और वीडियो को बिल्कुल भी स्किप मत कीजिएगा, क्योंकि ये जो फैन है बहुत ही ज्यादा अमेजिंग है। ठीक है। सो फ्रेंड्स, वीडियो को स्टार्ट करने से पहले वीडियो को एक लाइक कर दीजिएगा एंड चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकॉन को भी प्रेस कर दीजिएगा। तो गाइस, बिना करे आपको बोर, चलते हैं अपने वीडियो की ओर।